گردش میں پلنے والے۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ فہد اس وقت آیا کے پاس ہوتا ہے، تم جا کر اس سے وہاں مل لو پلیز۔ میں تم سے ملنے آیا ہوں۔ کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اگر تم نے افیئر کرنا ہی ہے تو یہ کام میرے بچے کے سامنے نہیں ہونا چاہیے۔ میں تم سے طلاق لے چکی ہوں، اب میری زندگی پر تمہارا کوئی حق نہیں ہے۔ سمجھنے کی کوشش کرو خوشی، اس سے میرے بچے کے ذہن پر برا اثر پڑ سکتا ہے، اس کی تربیت پر۔ میں اس کی ماں ہوں، مجھے پتا ہے کہ اس کی تربیت کیسے کرنی ہے۔ میں بچہ واپس لے سکتا ہوں، اور اگر تم نے شادی کی تو میں عدالت میں جا کے اپنا بچہ واپس لے لوں گا۔ Do you understand that? دیکھو میں تمہیں بتا چکی ہوں، طلاق کے بعد میری زندگی پر تمہارا کوئی حق نہیں۔ میں نے جو کہنا تھا وہ سوچ سمجھ کے کہہ دیا، that's all۔ اور اگر تم نے شادی کی تو I will take my child back. Okay? سلمان، یہ تم نے فون کیوں رکھ دیا تھا؟ میں نے کب بند کیا؟ ممی نے تو پلگ ہی نکال دیا اور گھر کے سارے فون بند کر دیے کہ میں تمہیں فون ہی نہ کر سکوں۔ پھر تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ تم بھی یہ چاہتے ہو؟ میرے لیے بغاوت کرو گی؟ کیا مطلب؟ میں بغاوت نہیں کر سکتی۔ بہت کچھ چھوڑنا پڑے گا۔ بہت کچھ پاؤں گی۔ خیر تمہارے لیے ایک سرپرائز ہے۔ ریلی؟ کیا؟ وہ میں نے بلے شاہ کا انگریزی میں ترجمہ کر لیا ہے۔ ریلی؟ بابا بہت خوش ہوں گے، میں ان کو پیش کروں گی۔ دیکھو میرے ساتھ زندگی بڑی عجیب و غریب ہوگی، کبھی امریکہ کے ساحلوں پر، کبھی اسپین کی پہاڑیوں پر، اور کبھی پیرس کے دیہاتوں پر۔ یہی تو میں چاہتی ہوں کہ میں دنیا گھوموں کسی کارڈ یا پہرے کے بغیر۔ بالکل ٹھیک کہتی ہو تم، اب تو یہ ملک رہنے کے قابل ہی نہیں رہا، ہر طرف دہشت گردی پھیلی ہوئی۔ بی بی سی سے کوئی خبر آئی؟ ہاں جواب تو آ گیا، لندن میں جا کے ٹریننگ جوائن کرنی، مختصر سی ہے۔ لندن جاؤ گے؟ ہاں لندن تو جانا پڑے گا۔ کبھی تم گئی ہو؟ میں گئی تھی جب میں چھوٹی تھی، ممی لے کے گئی تھی۔ واٹ اے ونڈرفل کنٹری، ایسی تھوڑی ہم پہ حکمرانی کی ہے۔ میں تو وہاں ہمیشہ کے لیے رہنا چاہتی ہوں۔ تو فیصلہ تمہیں کرنا ہے، تمہاری ممی اجازت نہیں دیں گی۔ فیصلہ تو میں نے کر لیا ہے۔ تو ٹھیک ہے، پھر جانے کی تیاری کرو، میرا مطلب ہے ویزا لگواؤ۔ تمہارا ویزا کا کیا ہوا؟ میرے پاس تو مجھے تو کوئی ضرورت نہیں ہے نا ویزے کی، میں تو انٹرنیشنل سٹیزن ہوں۔ مجھے بابا کی مدد چاہیے ہوگی، اس لیے وہ جو بلے شاہ کی ٹرانسلیشن ہے نا وہ اب چھپوانی پڑے گی۔ ارے ہاں، اب وہ میرے پاس بلے شاہ کی کافی ہے، سننی ہے؟ ہاں ہاں سناؤ۔ ٹرے آؤٹ، ٹرے ان۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا آپ اخبار کس طرح چلا رہے ہیں۔ میڈم آپ اشاعت کی تعداد پہ نظر رکھیے اور اشتہار پر بس۔ مجھے صرف اس سے غرض نہیں ہے، میری اور بھی بہت سی کمٹمنٹس ہیں۔ اس اخبار کو کامیاب بنانا میرا فرض ہے اور اس کے لیے۔ دیکھیے یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، پہلے آپ رکھتے پھر آپ نکال دیتے، یہ لڑکے لڑکیوں کا کیا قصور ہے؟ پھر اتنے بڑے بڑے صحافیوں کو آپ نے رکھ کے اور اب ان کو نکال رہے ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اخبار چلانے کے لیے بڑے صحافیوں کے ناموں کی ضرورت تھی، تو ہم نے انہیں رکھ لیا تھا، اب اخبار چل پڑا ہے، اب کیا ضرورت ہے یہ بڑے ہاتھیوں کو پالنے کی؟ سفید ہاتھیوں کو 40-40 ہزار روپیہ جو ماہوار لے کر جاتے ہیں وہ کرتے کیا ہیں؟ 3-4 کالم بس۔ اور یہ لڑکے لڑکی؟ ارے میڈم یہ تو شوقیہ جرنلزم کرنے آئے تھے، آپ کے ٹوکن پہ ہم نے ان کا شوق بھی پورا کر دیا۔ اس طرح ہم ان کے اندر غصہ پیدا کر رہے ہیں،
एन मुमकिन है कल इनमें से एक डाकू बन के हमारे सामने आ खड़ा हो। मैडम आप बहुत सीधी, बहुत सीधी आप। ये लॉलीपॉप खाने वाले डाकू बन सकते हैं? मैं कुछ और भी देख रही हूँ। क्या? ये सफिया को इतनी ज्यादा मराहत देने की क्या जरूरत थी? सफिया? हाँ सफिया, आपको मालूम नहीं मैडम, रात को सबसे आखिर में जाती है, 2 बजे 2 बजे वो अपने यहाँ देख करके। आजम साहब क्या करते रहते हैं? आजम साहब ने क्या करना है, प्रेस क्लब चले जाते हैं, घूम के फिरते रहते हैं, वहाँ रमी खेल लेते हैं, और रात को जब वापस आते हैं तो वो इस हालत में नहीं होते कि उनसे कॉपियाँ देखी जाएं, क्योंकि वो खुद इस हालत में होते हैं कि लोग उन्हें देखें। ये सफिया मैरिड है? मेरा ख्याल है कि नहीं, नहीं, शी इज नॉट मैरिड। इतनी देर तक उसका यहाँ रहना। अच्छा खैर ठीक है। और हाँ, आपने तो हमारे इनकम टैक्स का कच्चा चिट्ठा भी छाप दिया। हाँ हाँ मैडम, आप जर्नलिज्म से बिल्कुल वाकिफ नहीं है। अब देखिए, अगर आपका नाम ना साथ छापते तो ये VVIP के जो इनकम टैक्स के कागजात हैं ये आवाम तक हम किस तरह पहुँचाते हैं? मैडम हमें घर से सच बोल कर चलना है, इसीलिए तो मैं भी खामोश। ओके थैंक यू। कहाँ से आ रहे हो? आपको पता है कि मैं कहाँ से आ रही हूँ? अच्छा तो ये जवाब है तुम्हारा, तुम बाज नहीं आओगे। किसी जाहिल फ्यूडल से बेहतर नहीं कि मैं एक पढ़े लिखे आदमी से शादी कर लूं? कौन कहता है आजकल के फ्यूडल्स जाहिल हैं? कौन सी डिग्री है जो उनके पास नहीं? सारी CSP की फहरिस्त हमारे तबके से भरी हुई है। उंगली रखो, पेश कर देती। मगर फ्यूडल फ्यूडल ही रहते हैं, तो उसमें क्या हर्ज है? अम्मी आपकी शादी एक सूफी अला लोग से हुई, आपको क्या मालूम कि एक फ्यूडल के साथ जिंदगी गुजारने का क्या मतलब हो सकता है? बेटा तुम क्या जानो मेरे दुखों को, क्या जानती हो तुम मेरे दुखों के बारे में? तो अम्मी अपने दुख हमें जहेज में ना दें। बेटा तुम तो मुझसे जहेज भी नहीं ले रही। बेटे ये आदमी सिर्फ एक अपॉर्चुनिस्ट है, तुम्हारा सहारा लेकर एक बड़ा आदमी बनना चाहता है। चलो अगर वो मेरे जरिए एक बड़ा आदमी बन गया तो इसमें क्या हर्ज है? मेरा हस्बैंड एक बड़ा आदमी तो होगा। दूर हो जा मेरी नजरों से, मुझे दुखी मत करो, मैं पहले ही बहुत। मम्मी क्यों बहस करती है उस पागल से? जाने दे उसे, मत टेंशन ले। बेटा उसको इस तरह नजरअंदाज मत करो, वो पागल कुछ कर बैठेगी। करने दे, जो उसने करना है करने दे, आप मत परेशान हो। बेटा उसे समझाओ प्लीज। अच्छा मैं समझाऊंगी, आप प्लीज परेशान मत हो, मैं समझाऊंगी। ठीक है, मम्मी अभी मैं जा रही हूँ आर्ट्स काउंसिल महाराज के पास डांस सीखने। तो तुमने फैसला कर लिया? मम्मी अखबार में मेरे लिए जगह है नहीं, तो मैं क्या करूँ? तो कुछ और कर सकती हूँ मम्मी, कुछ तो मुझे अपनी मर्जी के मुताबिक कर लेने दीजिए। और क्लासिकल डांस सीखने में क्या हर्ज है? वो भी महाराज से, क्या बड़ा आदमी है। इसीलिए इजाजत दे, जाओ। मैं जाऊँ? विल यू बी ऑल राइट? आई बी फाइन, टेक केयर, मैं जल्दी आ जाऊँगी।
पूरी तो जो मांग रहे हो, अगर आप फैशन के तौर पे कर रही हैं तो ये फन हरगिज़ हरगिज़ नहीं आएगा। नहीं महाराज, मैं किसी को खुश करने के लिए या अपनी अहमियत बढ़ाने के लिए डांस नहीं सीख रही। तो फिर अपनी रूह में खुशी महसूस करो और अपने आप को इस फन में पूरी तवज्जो के साथ समो दो, फिर तो देखो क्या मजा आए। शाबाश शाबाश शाबाश। ये मुर्शद वाली ताल और अल्लाह वाली तार क्या होती है? अल्लाह वाली ताल से दिल पे लगे कुफल खुलते हैं और मुर्शद वाली ताल से अक्ल पे पड़े पत्थर हट जाते हैं। वाह साईं वाह, आपने तो मुझे मालामाल कर दिया। मुझसे सही, आप अंदर चलें, लोग आपका इंतजार कर रहे हैं। सही आमनी हुसैन, मंजो यार। साईं, आपको याद है एक दफा मैं दुआ की झोली भरवाने आई थी औलाद के लिए? बाबा ये तो फकीरों का तकिया है, बेगम नवाजी शरीफ सरगोधा का यहाँ क्या काम? शाहजी, क़िबला हम फकीरों के तकिए पर ही आपसे मिलने के लिए आए हैं। शुक्रिया जी। शाह जी, शायद आपने हमें पहचाना नहीं। पहचान तो मैंने तुम्हें अंदर दाखिल होने से पहले ही लिया था। एक साल हुआ शाह जी, हमने नवाज़िश अली ऑफ सरगुदा के साथ शादी कर ली। बहुत अच्छी आदमी है। अल्लाह शादी की खुशियां मुबारक करे। बहुत खुशी हुई तुम्हें इस हाल में देखकर। हम तो शायद हर किसी की अपनी अपनी मजबूरियां होती हैं। शाहजी, मैं आपके पास एक दुआ के लिए आई हूं। जानता हूं अब क्या दुआ चाहिए। मेरी झोली खाली है शाहजी, दुआ कीजिए कि भर जाए। अगर औलाद ना हुई तो जो इज्जत मुझे मिली है वो छीन ली जाएगी। हाँ, तुम्हें औलाद की बहुत जरूरत है। शाहजी, अगर औलाद बेटा होना तो सारी जिंदगी मेरे सर पे चादर बना रहेगा। जरूरी नहीं होता, जरूरी नहीं होता। कभी कभी औलाद सर की चादर नहीं भी बनती। ना शाहजी ना, ऐसा मत कहिए। मैं तो बड़ी आस लेके आपके पास आई हूँ। अल्लाह तुम्हें औलाद की खुशियां नसीब करेगा।
मैट्रिक का सर्टिफिकेट, एफए की डिग्री, बीए की डिग्री, एमए की डिग्री, जो मर्जी चाहे ले लो, बड़े सस्ते दामों बाबूजी, डिग्रियां ले लो डिग्रियां, हर किस्म की डिग्री, बूटी माफिया के बगैर बाबूजी डिग्रियां ले लो डिग्रियां, जिस यूनिवर्सिटी में दाखिला भी नहीं मिलता बाबूजी, उस यूनिवर्सिटी की डिग्री, डिग्रियों की सेल लगा दी है बाबूजी, डिग्रियों की सेल लगा दी है बाबूजी, हर किस्म की डिग्री, बूटी माफिया के बगैर, असली मेहनत की कमाई बाबूजी, डिग्रियां ले लो डिग्रियां, अरे मैट्रिक की डिग्री, बीए की डिग्री, एफए की डिग्री, एमए की डिग्री, अरे सेल लगा दी है डिग्रियों की, मैट्रिक की डिग्री, बीए की डिग्री, एफए की डिग्री बाबूजी, डिग्रियां ले लो डिग्रियां। अनवर, क्या मजाक है, चलो मेरे साथ। ये मजाक नहीं है बीबी जी, ये हकीकत है, तुम ले लो ये डिग्री, अरे तुम्हें तो पता है ये खून पसीने की कमाई है बीबी, बूटी माफिया के बगैर बड़ी यूनिवर्सिटी की डिग्री, मेरे किस काम की बीबी, ये कागज के टुकड़े हैं मेरे लिए, क्योंकि इनके साथ सिफारिश वाली डिग्री नहीं है मेरे साथ। मुझे पता है तुम ये प्रोटेस्ट किसके खिलाफ कर रहे हो, पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जिस अखबार ने तुम्हें नौकरी नहीं दी यही तस्वीर तुम्हारी बेच के अपना अखबार बेचेंगे। कोई बात नहीं बीबी, जब आदमी मर जाता है ना तो गिद्धों को हक हासिल है कि उसका गोश्त नोच कर खाए। अरे आओ और फोटोग्राफर, तुम आओ नोच कर खाओ मेरा गोश्त और उसका अपने बॉस को भी खिलाओ, उस बड़े गिद्ध को, अरे वो जो राजा गिद्ध है। कोई बात नहीं बीबी, ये होता है। दिस इज एनफ नाउ, चलो मेरे साथ। नहीं जाओ तुम, डिग्री ले लो, तुमने डिग्री लेनी है तो डिग्री ले लो, अरे ले लो डिग्री, अरे बीबी ले लो, अरे खून पसीने की कमाई, अरे डिग्री में विटामिन नहीं होता, अरे कोई ले लो डिग्री, अरे हर किस्म की डिग्री, सेल लगा दी है डिग्रियों की। अभी आई हैं? जी शाह जी, मैं सुनिया हूं साड़ी दरगाह ते तवायफा ने डेरे पा लेने। हाँ सर, तवायफ होना भी मजबूरी है, इधर आना भी मजबूरी है, कौन अपनी खुशी से आता है यहाँ। पर ए वो नहीं जिसने थोड़े पीछे अपना कोठा छोड़े ऐसे। वो उसकी खुशकिस्मती थी और ये बेचारी की बदकिस्मती है कि इस हाल को पहुंच गई। ये सब फरेब हुंदा, तुसी उसनु कहो सो वापस चली जाए। दरगाहें और आस्थाने दुनिया के सताए हुओं के लिए ही होते हैं, पड़ा रहने दे उसे यहाँ। अजी कुछ नहीं बिगड़िया, मिल जाएंगे उसने पुराने वाकिफ। बस है, बस हमारे लिहाज की हद यहां तक ही है, उस गरीब लाचार मजबूर को यहां सुकून मिला है तो उसे सुकून मिलने दो, पड़े रहने दो। लाचार ते मजबूर ते असी गए, जे कोई देखे। दरगाहों और आस्थानों पे तो मजबूर, लाचार और बेबस ही आते हैं, हरे भरे और खाते पीते यहाँ कब आते हैं दिया जलाने। अच्छा देखने आए कितनी देर है फरेब चलता। ये दुनिया तो है ही एक फरेब, एक धोखा है। सच क्या है, हकीकत क्या है, ये कौन जानता है उस पालने वाले के सिवा।